उसकी गल सच हो गई है। उसका है तो नहीं कि जब बारिश आता है तो पानी आता है, वो हिसाब है। जब बारिश आता है तो पानी आता है, जब ज़्यादा बारिश आता है तो ज़्यादा पानी आता है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है सारे ठीक ठाक हो। सोना टीवी देखने में मलिका आज एक नई वीडियो नाल हाजिर है। जैसे कि पता कि आज़ाद कश्मीर में बड़ी बारिशें हो रही हैं, तो काफ़ी ज़्यादा रेले बड़े बड़े, तो इसके अलावा यह है कि पानी बहुत ज़्यादा हो गया है बारिशों ना। इस सिलसिले जैसा चक्कर लगा इधर ब्लाक वाली साइड से असा आया तो पानी बहुत ज़्यादा है। ये तक यह तक सकने नीचे दरिया बह रहा है, दरिया पुंछ। इसने पानी यानी इतनी ज़्यादा मकदार हो गई है, इतना ज़्यादा पानी हो गया कि तक सकने हो गए नीचे असा काफ़ी ज़्यादा भाव भी इसना तेज़ है। थोड़ी तो यह है कि बारिशें जी हो रही है ना, इसकी वजह तो अपने इलाके में बारिशें होनी इधर भी सावन है, इस वजह से बहुत ज़्यादा सूरत हाल खराब है। तो इसके तो अलावा यह है कि ये जो सिचुएशन है इसमें तो बचने ने जितना बंदोबस्त हो जाए उतना किया जाए। जिस किसी पता कि जड़ा बड़िया शहर जैसे इस्लामाबाद हो गया, रावलपिंडी हो गया, तो कराची, उधर कितनी ज़्यादा तबाही से। तो असाना इलाका ये निकासी थोड़ा सिस्टम ठीक है, तो पानी है जरा वो खलानी या सैलाब वगैरह रेले शेले जड़े ना वो गुजरी जाने, लेकिन जेडे बड़े शहर हैं ना उसे निकासी सिस्टम इस तरह है। तो इस वजह तो ना उसे बहुत ज़्यादा मसाइल है। हूँ ऐसे साले पानी जी सूरत हाल है, तो नाल अगर व्यू चेक कराने अज ना बारिशा तो बाद हुई है, बारिश बहुत हुई है, राती बहुत प्यारा व्यू है। चलो हूँ असं अगर साले व्यू तो नाल पानी सूरत फोन आया पुले पर पुले ने आया तो हूँ साले पानी हद के ना पानी बहुत ज़्यादा पानी ने बहाव हो गया है। हद की जगह पिछू आ जाए उधर जड़ा नाला डकार वाला ना दरिया वो है शायद तो गुजरी तो इधर आई रहा। लेकिन यह कि इसमें जो कांगा रेले इसमें पानी बहुत ज़्यादा हो गया, पानी रंग भी इतना गया सारा ये होना है जरा कांगा शंगा ये होना ये उन्नीस उरले पासे ना सीन है। ना ये तो अपर खलते हैं अगर थले तक होना तो पता लगना कि बंदा भी जुलिया है। ये अपर इलाका जैसे ही आने आप साले आप भी विजिट करे। पानी बहुत ज़्यादा हो गया है, तो कांगा मुड़ी तो रेले इसने खतरा होना है, तो अगर सावन है, लेकिन यह कि बारिशें बहुत ज़्यादा हो रही हैं तो पानी बहुत ज़्यादा हो गया। तो सारे भी लोग एहतियात करो जब बाहर जाओ ना, तो उसकी गल सच हो गई है। उसका है तो नहीं कि जब बारिश आता है तो पानी आता है, वो हिसाब है। जब बारिश आता है तो पानी आता है, जब ज़्यादा बारिश आता है तो ज़्यादा पानी आता है। तो अपना ख्याल रखे, तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो से मुलाकात होगी अल्लाह ने के बाद।